न्यूज प्रहर के प्रायोजक हैं विघ्नेश्वरा मार्बल, BN घाटी, आसोसोल नॉर्थ पॉइंट स्कूल, सुधा हेल्थ केयर, श्री बालाजी फैशन, न्यूरॉन द न्यूरो क्लिनिक, मोबाइल हॉस्पिटल, मिश्रा नर्सिंग इंस्टीट्यूट ऑफ आसनसोल, मोहन द फैमिली स्टोर, गुरु गोपीराम हॉस्पिटल। आसनसोल के कुमारपुर में एक वृद्ध महिला की हत्या का पुलिस ने कराया रिकंस्ट्रक्शन। गिरफ्तार दोनों आरोपियों ने बताया कैसे की थी हत्या। दुर्गापुर में ADDA के बुलडोजर ने गिराए कई दुकानें, पर सिटी सेंटर के दुकानदारों ने एक होकर रोका बुलडोजर का चक्का, हुआ हंगामा। सलानपुर में ग्राम पंचायत और पंचायत समिति के अध्यक्षों और उपाध्यक्षों के नामों की घोषणा, सम्मानित हुए निर्वाचित प्रतिनिधि। कविगुरु रविंद्रनाथ ठाकुर को उनकी 82वीं पुण्यतिथि पर दी गई श्रद्धांजलि। पुलिस अधिकारी भारी पुलिस बल लेकर आसनसोल के उस इलाके में पहुंचे जहां 1 महीने पहले एक वृद्ध महिला की हत्या की गई थी। पुलिस के साथ कमर में रस्सी से बंधे 2 ऐसे युवक हैं जिन पर हत्या का आरोप है। इन दोनों युवकों सूरज और विशाल ने पुलिस की पूछताछ में यह कबूल कर लिया है कि उन्होंने ही वृद्ध महिला की हत्या की है। मंगलवार को आसनसोल दक्षिण थाना के प्रभारी कौशिक कुंडू और दूसरे पुलिस अधिकारी इन दोनों आरोपियों को लेकर कुमारपुर के सूर्यसेन पार्क इलाके में वृद्ध महिला के घर आए ताकि हत्या का पुनर्निर्माण किया जा सके। पुलिस अधिकारी दोनों आरोपियों को घर के उस कमरे में ले जाते हैं जहां वृद्धा की सिर पर हमला कर उसकी हत्या कर दी जाती है। उस कमरे में आरोपी बताते हैं कि कैसे उन्होंने वृद्धा पर हमला किया और फिर उसके बाद क्या किया। তোমাদেরকে আমি এখানে এনেছি, আমি এই কেসের আয়ো, আমার নাম সঞ্জিত দে, সাব ইন্সপেক্টর সঞ্জিত দে। আমি তোমাদেরকে এখানে এনেছি, তোমরা যেভাবে ওই বুড়ি মার্ডার যে কেসটা হয়েছে, এখানে বুড়িটা মারা গিয়েছিল, সেই কেসটা সুরেশন পার্কে, সেইটার জন্য তোমরা দেখাও তোমরা কীভাবে কেসটা করেছো, ঘটনাটা কীভাবে ঘটেছে, তোমরা আমাদেরকে একটু দেখাবে, ঠিক আছে? এই রাস্তা দিয়ে এলে পরে কোনটা দিয়ে গেলে জিজ্ঞেস করুন। তুই এই পর্দা দিয়ে ধরলি বুড়িকে ধরলি, বিশাল কি করলো? বিশাল কিভাবে মারলি দেখা? তুই কি ওখান থেকে এলি, এসে কবার মারলি? মার, হ্যাঁ এরকম করে মারলি, হ্যাঁ পড়লো, আচ্ছা তারপর তোরা কি করলি? তারপর কি করলি? বুড়ি যখন পড়ে গেল তারপর কি করলি? তখন কি হলো? হাতে রক্ত লেগে গেছিল, কোথায় হাত দিলি? কোন বেসিনে? ওই বেসিনে হাত দিলি, হাত ধোয়ার পরে চলে গেল। गौरतलब है कि करीब 1.5 महीने पहले आसनसोल के कुमारपुर स्थित सूर्यसेन पार्क में 70 साल की एक वृद्ध महिला मृत पाई गई थी। उसके सिर पर पीछे से वार किया गया था। पुलिस ने इस मामले की तहकीकात शुरू की थी। इस बीच में इसी इलाके में एक चोरी की घटना का प्रयास किया गया। जब पुलिस ने इस मामले में 2 युवकों सूरज और विशाल को पकड़ा तो उनसे कड़ाई से पूछताछ की। पुलिस को संदेह था कि इन लोगों ने ही वृद्ध महिला की हत्या की है। आखिर कड़ाई से पूछताछ में ये दोनों सूरज और विशाल टूट गए और सच बता दिया कि उन्होंने चोरी करने के दौरान वृद्ध महिला की हत्या की थी, क्योंकि उसने उन्हें देख लिया था। इस हत्या के पुनर्निर्माण के बाद मीडिया से बात करते हुए आसनसोल दक्षिण थाना प्रभारी कौशिक कुंडू ने पूरे विस्तार से घटना के बारे में बताया। যে জুতোটা ওরা যখন সেকেন্ড যে ইনসিডেন্ট মানে গার্ডটাকে যখন মারতে গেছিল, ওরা একটা পার্টি জুতো খুলে পালিয়েছিল। যে জুতো খুলে পালিয়েছিল আমাদের ম্যানুয়াল সোর্স, লোকাল সোর্স বলেছে যে এই লোকটা, এই ছেলেটাই করতে পারে। খুব আশ্চর্য ব্যাপার, সে দেখি কেটস পরে ঘোরাঘুরি করছে, সে আর জুতো পরছে না, কেননা সেই জুতো তো ফেলে পালিয়েছে। সেই বেসিসেই আমরা ওদেরকে ধরেছিলাম। ধরে তারপরে যখন আমরা খুব ইন্টারোগেশন করলাম, যখন ভেঙে পড়লো, তখন একদম জল করে বলল যে হ্যাঁ আমরা এই বুড়িটাকে করেছিলাম। কেন করলি, কিসের জন্য করলি? বলল যে আমি ওর বাড়িতে কয়েকদিন আগেই জলের কলের কাজ করেছি। সেই জলের কলের কাজ করতে গিয়ে আমার মাথায় দেখলাম বুড়ি একদম একা থাকে, বয়স্ক মহিলা, আর আমার চোখের সামনেই তোষক তুলে চাবি বের করে আমাকে টাকা দিয়েছে, জানলা মানে আলমারি খুলে। ও সব লক্ষ্য করেছে, এই দুজনের মধ্যে যে একজন। তখন ওরা প্ল্যানিং করে ওর বন্ধুকে ডেকে নেয়, বলে তাহলে চল, দুপুরবেলা একদম ফাঁকা থাকে, কেউ থাকে না পাড়াতে। এই তারপরে ঘটনা দুপুরবেলা, তারপরে জানলেন দুপুরবেলাতে সেদিনকে এসছিল। দুপুরবেলা ঢুকে জঙ্গলের বাড়ির পেছন দিয়ে ওরা এন্ট্রি নেয়। বুড়ি তখন, বয়স্ক মহিলা তখন
ঘরেতে কাজ করছিল, জল টল দেওয়া যেরকম কাজ করছিল, যার ফলে কি হয় সাইডের দরজাটা উনি জাস্ট হ্যাশবোল্ট দিয়ে আটকে দিয়েছিলেন, মানে লক দেওয়ার কোনো দরকারই ছিল না। দুপুরবেলা লক কি দেবেন, ঘরটার পরিষ্কার করছে, ওই লক হ্যাশবোল্ট খুলে ওরা ভেতরে এন্ট্রি নেয়। তারপরে যখন বুঝতে পারে, ওরা যেটা বললো যে কেননা কিছুদিন আগেই তো ওরা কাজ করেছে, জলের প্লাম্বারের কাজ করেছে, সঙ্গে সঙ্গে বুড়িমা বুঝতে পেরে গেছে, তখন ওকে নাম ধরে ডাকে, আরে তুই এখানে কি ঘরে কি করছিস। তখনও হয়তো আমার যেটা ধারণা, কেননা এরকম করে তো মারতে পারে না, হয়তো তখন শুকনো নেশা করেছিল। তখন পেছনে যে একজন ছিল, জলের যে রেঞ্জ হয়, যে রেঞ্জ দিয়ে আমরা জলের বল্টু খুলি, সেই রেঞ্জ দিয়ে পেছনে 7 বার মারে। আমরা যে পোস্টমর্টমে পেয়েছি 7খানা বড় বড় ভেতরে একজন ধরে আর একজন মারে। कुंडू ने यह भी बताया कि आसनसोल में अकेले रह रहे वृद्ध लोगों की मदद के लिए पुलिस ने नमन नाम से एक ऐप बनाया है, जिसमें सारा डेटा रह सकता है कि किस इलाके में कौन सा वृद्ध व्यक्ति घर में अकेले है। उन्होंने लोगों से अपील की है कि घर में वृद्ध को अकेले छोड़ते समय वे पुलिस को इस ऐप के जरिए जानकारी दे। আমরা সে ব্যাপারে একটা ডেটাবেস করছি। আমাদের নমন বলে একটা অ্যাপ আছে, নমন, সেই অ্যাপের মাধ্যমে আমরা অনেক দূর কাজ এগিয়েছি। যারা এজেড ভদ্রলোক ভদ্রমহিলাটা আমাদের শুরু হয়েছে, সব জায়গায় আমরা আস্তে আস্তে পুলিশরা পাঠাচ্ছি, এবং যেখানে যেখানে আমরা সবাইকে রিকোয়েস্ট করছি, যখন আপনারা বাড়ি থাকবেন না, যারা বয়স্ক ভদ্রমহিলা থাকেন, যারা বাড়ি থাকবেন না, অবশ্যই কনসার্ন থানাতে জানিয়ে যাবেন যে আমি এখানে বেড়াতে যাচ্ছি, ছেলের কাছে যাচ্ছি, মেয়ের কাছে যাচ্ছি, বাড়িটা ফাঁকা থাকবে, আমাদেরকে জানাবেন। তাহলে পরে আমাদের সর্বশক্তি দিয়ে চেষ্টা করব টু প্রিভেন্ট এনি শর্ট অফ ক্রাইম। আমরা এটুকু বলতে পারি। নমন বলে একটা অ্যাপ হচ্ছে। दुकानों पर चल रहा ये बुलडोजर कोई उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का बुलडोजर नहीं है, बल्कि दुर्गापुर में ADDA का बुलडोजर है, जो सिटी सेंटर में अवैध रूप से सड़क किनारे बनाई गई दुकानों पर चल रहा है। दरअसल दुर्गापुर के सिटी सेंटर में ADDA अपनी जमीन पर अवैध अतिक्रमण कर बनाई गई दुकानों को तोड़ने का अभियान चला रहा है। पिछले दिनों सिटी सेंटर के जंक्शन मॉल के निकट अवैध दुकानों को बुलडोजर लगाकर तोड़ दिया गया था। मंगलवार को ADDA अधिकारी भारी पुलिस बल लेकर सिटी सेंटर के ही विदिशा मोड़ पर अवैध दुकानों को तोड़ने पहुंचे थे, लेकिन अभी दुकानों को तोड़ने की कार्रवाई शुरू ही हुई थी। वहां के दुकानदार इकट्ठे होकर विरोध जताने लगे, हंगामा खड़ा कर दिया। यहां तक कि पुलिस जब अधिकारियों को बचाने आई तो उसके साथ भी धक्का मुक्की जैसी स्थिति बन गई। दुकानदारों के भारी विरोध को देखते हुए बुलडोजर को कार्रवाई करने से रोक दिया गया। काफी देर तक ADDA अधिकारियों ने दुकानदारों को मनाने की कोशिश की, लेकिन बात नहीं बनी तो वे वापस लौट गए। दुकानदार इस बात से भी खफा थे कि पास ही स्थित एक क्लब और पार्टी ऑफिस को नहीं तोड़ा जा रहा है। हालांकि उनका कहना था कि किसी निर्माण पर बुलडोजर नहीं चलना चाहिए। তৃণমূলের পার্টি অফিস কি ভাঙছে না? বোনকে বললাম ওটা কি করেছে, ওকে উত্তর দিতে হবে। এটা আমি বলবো ADDA যারা কর্তৃপক্ষ আছে, যারা CO আছে, যারা চেয়ারম্যান আছে, এই লোকটা এখান থেকে ছুঁড়ে ফেলে ব্যারেজের জলে এইসব লোক থাকবে না। এরা থাকলে দেশের ক্ষতি হবে। ওই সব লোক থাকবে না, 2 নম্বরে ফাইল নিয়ে টাকা পয়সা খাওয়া দাওয়া, এটি অনেক গল্প আছে। ওই জন্য কি আপনারা রুখে দিয়েছেন? ওই জন্য কি আপনারা খবর করুন, এইসব লোক ADDA অফিসে এইসব লোক থাকলে আগুন ধরে যাবে। না আগুন ধরে আমি সব ভাঙা তারা না, সব ভাঙার আমরা বিপক্ষে নই। আমরা চাইছি যে ছোট করে ক্ষুদ্র করে দোকান করুক, সিটিটা হকার জন্য পুনর্বাসনটা পায়। আমার আর কিছু দাবি নেই। आसनसोल में विवाह की खरीदारी यानी BN घाटी आपके जीवन के सबसे सुंदर पलों का साथ निभाए। BN घाटी विवाह के लिए बनारसी साड़ियों का विशाल भंडार। BN घाटी पुरुषों के लिए आकर्षक डिजाइन वाली शेरवानी, सूट, स्टाइलिश कुर्ता का कलेक्शन, युवतियों के लिए बारीक कढ़ाईदार लहंगा, चोली इत्यादि, यानी वन स्टॉप शॉपिंग डेस्टिनेशन फॉर ऑल वेडिंग सीजन्स। आसनसोल ही नहीं, दक्षिण बंगाल में 70 सालों का सबसे प्रतिष्ठित वस्त्र विक्रेता BN घाटी, GT रोड, आसनसोल।
चांदा मोड़ स्थित प्रतिष्ठित अंग्रेजी माध्यम के आसनसोल नॉर्थ पॉइंट स्कूल में नर्सरी से क्लास 9वीं और 11वीं के लिए प्रवेश खुला है। ऑनलाइन नामांकन की भी सुविधा। स्कूल में सारी आधुनिक सुविधाएं उपलब्ध हैं। एयर कंडीशन कंप्यूटर लैब, एयर कंडीशन ऑडिटोरियम, स्विमिंग पूल, पूरे स्कूल कैंपस में सीसीटीवी निगरानी, स्कूल ट्रांसपोर्ट की भी सुविधा। संपर्क करें आसनसोल नॉर्थ पॉइंट स्कूल में। आसनसोल में न्यूरो सर्जरी में एक प्रमुख नाम डॉक्टर सुहाग बोस मेदांता नई दिल्ली एनसीआर के पूर्व न्यूरो चिकित्सक से आसनसोल में मिले। उनके क्लिनिक न्यूरॉन में न्यूरो सर्जरी, न्यूरोलॉजी, स्पाइन, जॉइंट संबंधित बीमारियों के लिए पाएं चिकित्सा परामर्श। भगत सिंह मोड़ के निकट एजी चर्च स्कूल के समीप न्यूरॉन, द न्यूरो क्लिनिक बिसाइड एजी चर्च स्कूल, आसनसोल। कॉल 8586976165। की दाम पर और लेटेस्ट मॉडल के चाहिए मोबाइल तो फिर क्यों जाना आसनसोल बाजार। चले आइए लोअर चिलीडंगाल के मोबाइल हॉस्पिटल में। यहाँ आपको मिलेंगे 0 इंटरेस्ट, 0 डाउन पेमेंट और ऑनलाइन से भी सस्ता स्मार्टफोन, स्मार्ट टीवी और एसेसरी। मोबाइल हॉस्पिटल, एक बार आएंगे तो बार बार आएंगे। मोबाइल हॉस्पिटल, ओवेसिस अपार्टमेंट, लोअर चिलीडंगाल, आसनसोल। पर्व त्योहार हो या शादी विवाह, हर मौके के परिधान के लिए पधारे मोहन द फैमिली स्टोर। पारंपरिक ड्रेस के साथ लेटेस्ट ट्रेड के कपड़ों का विशाल भंडार। यहाँ मिलेंगे कपड़ों के साथ कॉस्मेटिक और बैग्स भी। किफायती दर लेकिन उम्दा क्वालिटी, इसलिए हर उम्र और हर वर्ग के लोगों के लिए पसंद बना मोहन द फैमिली स्टोर, जो है शिल्पांचल का एक ट्रस्टेड ब्रांड। के घर को शानदार बनाने के लिए पधारे दक्षिण बंगाल की सबसे बड़े मार्बल शोरूम विघ्नेश्वरा मार्बल्स में। यहाँ मिलेगा इटालियन मार्बल का विविध और विशाल भंडार। साथ ही आप पाएंगे ग्रेनाइट का ह्यूज स्टॉक। यहाँ आपको मिलेगा सुंदर और आकर्षक हैंडीक्राफ्ट आइटम, मार्बल की मूर्तियाँ और मंदिर, बाथरूम फिटिंग के नए नए कलेक्शन। हमारे शोरूम में है सोमानी स्टूडियो, जहाँ मिलेगी सोमानी स्टाइल की लेटेस्ट डिजाइन। तो पधारे विघ्नेश्वरा मार्बल, घाघरगुड़ी मंदिर के विपरीत NH2 आसनसोल। तृणमूल कांग्रेस ने आखिर सलानपुर में अपने 11 ग्राम प्रधान और उप प्रधान तथा पंचायत समिति के अध्यक्षों और उपाध्यक्षों के नामों का ऐलान कर दिया। मंगलवार को सलानपुर के श्रमिक मंच में एक सलानपुर ब्लॉक तृणमूल कांग्रेस द्वारा एक सम्मान समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें पिछले महीने संपन्न हुई पंचायत चुनाव में जीते पंचायत सदस्यों, पंचायत समिति सदस्यों और जिला परिषद के सदस्यों को सम्मानित किया गया। उन्हें गुलदस्ता और उत्तरीय पहनाकर सम्मानित किया गया। इस मौके पर सलानपुर ब्लॉक तृणमूल कांग्रेस के अध्यक्ष मोहम्मद अरमान, सह अध्यक्ष भोला सिंह, युवा तृणमूल नेता मुकुल उपाध्याय, महिला सभानेत्री अर्पणा राय, ब्लॉक INTTUC अध्यक्ष मनोज तिवारी उपस्थित थे। इस सम्मान समारोह और नए पंचायत अध्यक्षों तथा समिति अध्यक्षों को लेकर काफी खुशी का माहौल देखा गया। पंचायत चुनाव के बाद से नए ग्राम पंचायत अध्यक्षों के नामों की घोषणा का इंतजार किया जा रहा है, जो आखिर आज हो गया। যেহেতু আগামী 10 এবং 11 তারিখে এবং 14 তারিখে পঞ্চায়েত সমিতি গঠন হবে, 10 তারিখ 11 তারিখে পঞ্চায়েত, 10 তারিখে 5টা পঞ্চায়েত, 11 তারিখে 6টা পঞ্চায়েত ভোট গঠন হবে, শপথ নেওয়া হবে। তার উপলক্ষে আজকে আমার আগাম 2 দিন আগে মাননীয় বিধায়ক এবং মুকুল পান্ডের নির্দেশে আমার যতগুলো জনপ্রতিনিধি ছিল, যারা পঞ্চায়েত মেম্বার গীতা, যারা সমিতির মেম্বার, তাদেরকে সবাইকে ডেকে দলের যে গাইডলাইন, সেই গাইডলাইনটা দেওয়া হলো এবং কোন পঞ্চায়েতে কে প্রধান হবে, কে উপপ্রধান হবে তার নাম ঘোষণা করা হলো এবং পঞ্চায়েত সমিতি সভাপতি কে হবে, সহসভাপতি কে হবে তার নাম ঘোষণা করা হলো। কে প্রস্তাব করবে, কারা কারা সমর্থন করবে, সব তথ্য যেহেতু 10 তারিখে শপথ গ্রহণ হবে প্রত্যেক পঞ্চায়েতে, সেই জন্যে পার্টির গাইডলাইনটা মেনে আমরা সবাইকে আগাম ডেকে শুভেচ্ছা দিলাম এবং মুখ মিষ্টি করালাম এবং তারা যেন সবার জন্য ভালোভাবে কাজ করে এই গাইডলাইনটা আমরা সবাইকে দিই। आसनसोल स्टेशन में हॉकरों पर प्रतिबंध लगा दिया गया है, जिससे कई हॉकरों की रोजी रोटी चली गई। ये हॉकर लगातार मांग कर रहे हैं कि उन्हें स्टेशन परिसर में ट्रेन यात्रियों के लिए खाने पीने और दूसरे सामान बेचने दिया जाए। मंगलवार को तृणमूल श्रमिक यूनियन के तरफ से राजू अहुवालिया के नेतृत्व में एक प्रतिनिधि मंडल ने रेलवे अधिकारियों के साथ मुलाकात की। इस बैठक में हॉकरों के संबंध में मांग की गई, जैसा कि राजू ने बताया। हम लोग लगातार आंदोलन किए, बार बार बोले हैं कि ऑलरेडी हर जगह पर हॉकरी हो रहा है, इसलिए आप आसनसोल के लिए नया कोई कानून लागू नहीं कर सकते। जो भी है
दे रहा है, दुरुस्त है। रेल प्रशासन आलोचना के माध्यम से इस समस्या का समाधान चाहता है। आज हम लोग से एक बैठक हुई है, तो जहाँ तक हम लोग को उम्मीद है कि इस समस्या का समाधान होगा। हम लोग भी चाहते हैं आसनसोल शहर सुंदर हो, आसनसोल रेलवे स्टेशन सुंदर से रहे, और हम लोग सब सिस्टम में ला रहे हैं। और हम लोग चाहते हैं कि पश्चिम बंगाल, आसनसोल जो है पश्चिम बंगाल के अधीन है, तो इसलिए यहाँ पर कोई भी जो अब श्रमिक विरोधी काम नहीं होना चाहिए। हम लोग आरपीएफ अधिकारी से बोले हैं, हॉकर विरोधी काम अगर होगा तो हम लोग आंदोलन में रास्ता पर उतरेंगे। आई बरेली में तू बीच बाजारी जब हुस्न दिखाने जाएगी। भाई तुझे लगता है तू ही एजुकेटेड है ना? प्रॉब्लम यही है, तू ना मुझे डफर समझती है। Mitra Nursing Institute of Asansol, providing a 3 years diploma course in general nursing and midwifery GNM for +2 passed with minimum 40% marks, and 4 years undergraduate course in BSc Nursing for +2 passed in physics, chemistry and biology, approved by Indian Nursing Council, approved by West Bengal Nursing Council, and affiliated to West Bengal University of Health Science, Mitra Nursing Institute of Asansol, Bagbandi Road, near Ghagarpuri Mandir, Kali Pahadi, Asansol. हमारे घर के फर्नीचर बहुत आकर्षक लगता है बहुत महंगा है। अरे नहीं, उतने महंगे नहीं, रीजनेबल रेट पर ही लिए। अच्छा, आओ मैं तुम्हें अपना दीवान सेट दिखाती हूँ। डिजाइन तो बहुत एट्रैक्टिव है, लगता है क्वालिटी में दम नहीं होगा। कौन कहता है? ये फर्नीचर वर्ल्ड क्लास है, प्योर सागवान के, क्वालिटीदार और टिकाऊ भी। क्या सच में? हाँ, तुम्हें भी फर्नीचर लेना हो तो फर्नीचर वर्ल्ड एक बार जरूर जाना। वहाँ फर्नीचर के एक से बढ़कर एक कलेक्शन, वो भी तुम्हारे बजट में। साथ ही वहाँ फाइनेंस फैसिलिटी भी उपलब्ध है। सच में? तब आज ही अपना हबी को कहूँगी फर्नीचर वर्ल्ड चले। फर्नीचर वर्ल्ड, फर्नीचर लवर्स की पहली पसंद, जीटी रोड, शनि मंदिर के सामने, नूरुद्दीन रोड, आसनसोल। सुधा हेल्थ केयर, जहां मिलती है एक ही छत के नीचे चिकित्सा जांच की सभी प्रमुख सुविधाएं। यहां आप पाएंगे इकोकार्डियोग्राफी, यूएसजी, एंडोस्कोपी और क्लोनोस्कोपी की उन्नत मशीन से जांच, ईएनटी टेस्ट और डायबिटीज स्पेशलिस्ट क्लिनिक हमारे डायग्नोस्टिक एंड पैथोलॉजिक लेबोरेटरी में उपलब्ध है। फुली ऑटोमेटेड मशीन यहां मिलता है विशेषज्ञ चिकित्सकों के परामर्श के साथ ही फार्मेसी में 15% तक की छूट। तो जल्द पधारे हमारे सेंटरों में, बीएनआर मोड़ और एसपी ग्राई रोड नियर एक्सिस बैंक, आसनसोल। इस स्वाधीनता दिवस पर श्री जानकी स्टोर लेकर आया है इंडिपेंडेंस डे ऑफर। साड़ी, सलवार सूट, सूट पीस और लहंगा की करे खरीदारी और पाए विशेष छूट। तो जल्द पधारे श्री जानकी स्टोर, मुंशी बाजार, अपोजिट ईस्टर्न रेलवे बॉयज हाई स्कूल, आसनसोल। गुरु गोपीराम हॉस्पिटल एक मल्टी स्पेशलिस्ट अस्पताल। यहाँ मिलेगी आपको उन्नत चिकित्सा सेवा, अनुभवी डॉक्टर, दोस्ताना माहौल और सटीक शुल्क। हमारे यहाँ डायलिसिस की सुविधा उपलब्ध है। गुरु गोपीराम में उपलब्ध है 24 घंटे इमरजेंसी सेवा, दूसरों से एक अलग अस्पताल। गुरु गोपीराम हॉस्पिटल, विश्वकर्मा नगर, सीतारामपुर, कुल्टी। जब जीवन की हो नई शुरुआत तो श्री बालाजी फैशन है आपके साथ। ब्राइडल एथनिक वेयर के लिए आसनसोल में जाना माना नाम श्री बालाजी फैशन। दुल्हन के लिए खूबसूरत रंगों का लहंगा और आकर्षक गाउन, दुल्हन की बहन को खूबसूरत बनाए लहंगा फ्रॉक, दुल्हे के लिए मान्यवर के विविध रंगों वाले शेरवानी एथनिक वेयर, फैशनेबल मेंस सूट से मिले दूल्हे के भाई को नया लुक, वेडिंग और पार्टी के लिए कढ़ाईदार बनारसी और सिल्क साड़ियाँ। तो देर किस बात की, आज ही आए श्री बालाजी फैशन, हर घर की पसंद, जीटी रोड, अपोजिट सुभाष सिनेमा, आसनसोल। कवि गुरु रविंद्रनाथ ठाकुर की 82वीं पुण्यतिथि मंगलवार को आसनसोल में मर्यादा के साथ मनाई गई। आसनसोल नगर निगम द्वारा इस मौके पर मंगलवार की सुबह बीएनआर मोड़ पर स्थित कवि गुरु रविंद्रनाथ ठाकुर की मूर्ति पर माल्यार्पण कर उन्हें श्रद्धांजलि दी गई। आसनसोल के मेयर विधान उपाध्याय, चेयरमैन अमरनाथ चटर्जी, एमआईसी गुरुदास चटर्जी समेत अन्य पार्षदों और अन्य विशिष्ट लोगों ने माल्यार्पण और पुष्प अर्पित कर कवि गुरु को अपनी अपनी श्रद्धांजलि दी। वहीं रविंद्र भवन के अंदर मौजूद कवि गुरु की मूर्ति पर भी माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि दी गई। रविंद्र भवन में शाम को सांस्कृतिक कार्यक्रम का भी आयोजन किया गया। আমাদের পশ্চিমবঙ্গের গর্ব, ভারতবর্ষের গর্ব কবিগুরু রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরের 82তম মৃত্যু প্রয়াণ দিবস আমরা আসানসোল কর্পোরেশনের পক্ষ থেকে ওনার প্রতি শ্রদ্ধার্ঘ্য নিবেদন করছি এবং উনি যে কবিতা, গল্প, সাহিত্য যেসব লিখে গেছেন সেগুলো
আপনাদের চ্যানেলের মাধ্যমে সমস্ত শ্রেণীর মানুষকে বলবো, যাতে সমাজটাকে ওনারা যেভাবে সমাজটাকে চেয়েছিলেন ঠিক সেভাবে যেন আমরা সমাজটাকে এগিয়ে নিয়ে যেতে পারি। বার্ষিকীতে আমরা মাল্যদানের মধ্যেখানে আমরা শ্রদ্ধা জানাতে পেরে আমরা নিজেরা গর্ববোধ করি, আমরা সমৃদ্ধ হয়, সমাজ সমৃদ্ধ হয় এবং সমাজকে আমরা আরও জাগিয়ে তোলার জন্য আসানসোল পৌর নিগম সর্বদা চেষ্টা করে। তো আজকে আসানসোল পৌর নিগমের মাধ্যমে এখানে এই মাল্যদান অনুষ্ঠান হলো। রবি ঠাকুরের ব্যপ্ত জীবন, রবি ঠাকুরের দীর্ঘ জীবন মানুষকে সর্বদা উপহারই দিয়ে গেছে, সমাজকে নতুন করে জাগিয়ে তোলার মন্ত্র দিয়ে গেছে, সমাজকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার জন্য আহ্বান করে গেছেন। आसनसोल दुर्गापुर पुलिस कमिश्नरेट द्वारा 10 दिन व्यापी सेफ ड्राइव सेव लाइफ अभियान चलाया जा रहा है। इसके तहत प्रत्येक थाना में ट्रैफिक जागरूकता के उद्देश्य से कार्यक्रम किए जा रहे हैं। इसी के तहत मंगलवार को कुल्टी थाना मोड़ के पास एक ट्रैफिक जागरूकता कार्यक्रम किया गया, जिसमें डीसी वेस्ट अभिषेक मोदी, एसीपी कुल्टी सुकांत बनर्जी, कुल्टी थाना अधिकारी कृष्णेंदु दत्ता समेत अन्य अधिकारी मौजूद थे। इस कार्यक्रम में कुल्टी थाना मोड़ अवैतनिक प्राथमिक स्कूल के छात्र और शिक्षक भी शामिल हुए। सड़क पर बिना हेलमेट के गाड़ी चला रहे लोगों को रोककर छात्र छात्राओं ने हेलमेट की जरूरत के बारे में बताया। पुलिस अधिकारियों ने छात्रों को भी सड़क सुरक्षा के बारे में जानकारी दी। पुलिस कमिश्नरेट है, प्रत्येक थाना है, प्रत्येक ट्रैफिक गार्ड, प्रत्येक जोन 10 দিনের কর্মব্যাপী একটা সূচি নেওয়া হয়েছে সেফ ড্রাইভ সেফ লাইফ। এটা ওয়েস্ট বেঙ্গল গভর্নমেন্টের এটা 2016 সালে একটা কর্মসূচি, এটা অনেকদিন ধরে চলে আসছে। এটা স্পেশাল একটা ড্রাইভ, একটা স্পেসিফিক টু স্কুলস সামনে যে ট্রাফিক আছে ওখানে যে ট্রাফিক লোক যাওয়া আসা করছে এদেরকে সচেতন করার জন্য, ওখানে যে স্কুলের বাচ্চাগুলো আসছে ওনার টিচার্স ওনাকে সচেতন করার জন্য একটা কর্মসূচি আজকে আমার কুল্টি থানা মোড়ে প্রাথমিক বিদ্যালয়ে ওখানে আমি আমার কলিগ থানার ট্রাফিক গার্ড ওরা আজকে করেছে। এটা খুব ভালোভাবে কর্মসূচি হয়েছে। এরকম কর্মসূচি নেক্সট 10 ডে যেটা করবে। न्यूज प्रहर के प्रायोजक हैं विघ्नेश्वरा मार्बल, BN घाटी, आसनसोल नॉर्थ पॉइंट स्कूल, सुधा हेल्थ केयर, श्री बालाजी फैशन, न्यूरॉन द न्यूरो क्लिनिक, मोबाइल हॉस्पिटल, Misra Nursing Institute of Asansol, मोहन द फैमिली स्टोर, गुरु गोपीराम हॉस्पिटल।